हेलो फ्रेंड्स, जय जिनेंद्र। वेलकम बैक टू माय चैनल और मेरे चैनल का नाम है पीजे होम मेकर। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ स्प्राउट्स का रेसिपी। पर ये स्प्राउट्स हम माइक्रोवेव में बनाएंगे। जनरली हम बाहर बनाते हैं तो हमें 15 से 20 घंटे लग जाता है। मैं आपको बताऊंगी कि सिर्फ 5 घंटे में आप स्प्राउट्स को रेडी कैसे कर सकते हैं, वो भी हम माइक्रोवेव में करेंगे। तो आप ये मेरा रेसिपी स्टार्टिंग से एंड तक देखना, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये जो नीचे रेड सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करना, फिर उसके पास जो बेल बटन आता है उस पर भी, ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ सके और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। मैंने लिया है 1 कप मूंग। आप मूंग की जगह चाहे तो चना या मोठ मटके जिसको बोलते हैं वो भी ले सकते हैं, या तीनों ले सकते हैं। इसको हमें अच्छे से धो के पानी में भिगो देना है, कम से कम 4 से 5 घंटे के लिए। 5 घंटे हो चुके हैं। मूंग अच्छे से भीग चुका है। अभी हम इसका पूरा पानी निकाल देंगे, इसको ड्रेन आउट कर लेंगे। इसमें हमें पानी नहीं रखना है, बस इसमें हल्का सा मॉइस्चर रहना चाहिए। हम इसका पूरा पानी निकाल देंगे। अब हम इस कंटेनर को माइक्रोवेव में रखेंगे। आप चाहे तो किचन कैबिनेट में भी रख सकते हैं, पर वहाँ पे इतना अच्छे से नहीं बनेगा। माइक्रोवेव में हम 5 से 6 घंटे के अंदर स्प्राउट्स रेडी कर लेंगे। हमें माइक्रोवेव को स्टार्ट नहीं करना है। मैंने बोल को माइक्रोवेव में रख दिया है। अभी 5 से 6 घंटे के लिए ये माइक्रोवेव में रहेगा और 5 से 6 घंटे में हमारे स्प्राउट्स रेडी हो जाएंगे। ध्यान रखिए माइक्रोवेव स्टार्ट नहीं करना है। 6 घंटे हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। वाह, आप देख सकते हैं स्प्राउट्स रेडी है और कितना अच्छे से आया है। ये नहीं है एकदम छोटा सा आया है, आप देख सकते हैं एकदम बड़ा बड़ा स्प्राउट्स रेडी है। कितना अच्छे से बन के आया है सिर्फ 5 से 6 घंटे में। अगर हम बाहर रखते हैं तो हमें कम से कम 12 से 15 घंटे चाहिए, पर माइक्रोवेव में ये 5 से 6 घंटे के अंदर रेडी हो गया है और बहुत ही अच्छे से निकल के आया है ये। तो अगर तो फ्रेंड्स, देखा आपने हमने स्प्राउट्स कितना इजीली रेडी कर लिए, वो भी सिर्फ 5 घंटे में। हमें 5 घंटे भिगोने में लगे और 5 घंटे बनाने में, मतलब 10 घंटे में स्प्राउट्स रेडी हो गए। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी स्प्राउट सैलेड। और अगर आपको देखना है कि स्प्राउट से और क्या क्या रेसिपी बन सकती है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बताना, तो मैं आपके साथ वो रेसिपी भी शेयर करूँगी। स्प्राउट्स वेट लॉस में बहुत हेल्प करते हैं, तो अगर आपको ये रेसिपीज़ देखनी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, और प्लीज़ मेरे रेसिपी को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।